कुत्ते पालने का तो शौक हम सभी को है, और पाले भी क्यों ना भाई, क्योंकि कुत्ता तो हमारा रखवाली करता है। हम चैन से सो पाते हैं इसलिए कि कुत्ता हमारे घरों के रखवाली कर पाता है और वो कोई चोर डकैत से हमें बचाता है। पर दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहाँ पे कुत्ता पालना इलीगल है। उस देश का नाम है आइसलैंड। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे अगर आप कुत्ता पाल कर घरों में रखे हो तो आप कानून के विरुद्ध जा रहे हो, यानी कि आप पे कानून का हंटर भी चल सकता है। कहने का मतलब कि आप पे कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। आपको फैक्ट कैसा लगा वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं। प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।